से हैरान तू, अब चांदू तेरी जान से आया तो परेशान तू कर घान तू तो टिकना असंभव तो सब सौ से लड़ूंगा जल्दी से टाल तू ले रनिंग फटाफट उठा ले सटा जितना भी बंदूक मिले भर ले कचाकच कोई अचानक से प्रकट तेरे सामने तो हाथ में ना कुछ भर दे मुक्के घबरा मत तू चामत अकेले दोस्तों का साथ ले अकेले चिनाता के लगे लाशों के खेले अब लगा ले स्कोप लगा ले सुन नसीब से अजीब से लगा हेडशॉट कोई करीब से बरसते अजीब से फरिश्ते खड़े पे फायर कर होते हैं बॉट्स कोई लड़की के रूप में लगे तुझे हॉट लड़कियां भी तेज है मारे तेरी बहुत दबा दे तू हेल्थ ढूंढ ले कोई शेल्फ कोई रिवाइव करे तो मी माई सेल्फ अब छल्ली कर दूंगा खाली कर दूंगा लो अंदर तेरे पूरा भर दूंगा मैं करूंगा ऐसा काम कर दूंगा हलक जाम चढ़ लिया तुझे तेरा होगा अब काम तमाम तड़पेगा लंगड़ेगा भड़केगा मुझ पे अब बॉम्ब नहीं ढूंढ ले झंडू बाम There can only be one winner. Let's go. शुक्र मानिए तो बस गेम ऐसे मैं कितने मेरे जैसे पर सबका एक फेम है नेम है ऋषिक सबसे अलग में तो हैकर उतरे तो फिर उसका भी गेम है भाई अब तू समझ जा मैं खेली हूँ कट्टर तू हटकर तो देख गेम से दिखता है बदतर एक चद्दर के अंदर लिपटा सुअर भी तो दिखता है ऊपर से मलमल सा सुंदर अब ऊपर से सुनकर हवा कर जख्म गहरे हैं ठीक से दबाकर तू चाकर भी जीत ना पाएगा तो फिर के भागेगा तुम दबाकर क्षमा कर लीली मैंने तेरी कहकर तू सहकर भी बनना चाहता तो दुनिया तो झूठ से प्रेरित ले शहरी ज्ञान देता हूँ पल भर में भरकर अब कान खोलकर हाथ छोड़कर सुन मेरी बात फिर मन चाह छोड़ कर पर चल पड़ा रोड पर कम ना होता शर्म का चढ़ना होता बन ना होता परम कर गंदा होता नंगा होता टक्कर निकल चक्कर में फंस कर घस कर सब कर हंस कर बस कर तू चक्कर झुंड बनाकर गुनगुनाकर सच छुपाकर मत पूछाकर क्यों बराबर अपनी जगह अपने आप से करनी करामत खुद के बाप कर दिए शरारत अपना बाप चल दिया जहाँ पर अपन बाप कर दिए बाप साफ कलम से लिखी विरासत चलो उतरा मैदान में तो डर से हैरान तू अब चांदू तेरी जान से आया तो परेशान तू कर घान तू तो टिकना असंभव तो सब सौ से लड़ लूंगा जल्दी से टाल तू ले रनिंग फटाफट उठा ले सटा जितना भी बंदूक मिले भर ले कचाकच कोई अचानक से प्रकट तेरे सामने तो हाथ में ना कुछ भर दे मुक्के घबरा मत तू चामत अकेले दोस्तों का साथ ले खेले चिनातान के लगे लाशों के सेले अब लगा ले स्कोप लगा ले होप सुन नसीब से अजीब से लगा हेडशॉट कोई करीब से बरसते अजीब से फरिश्ते खड़े पे फायर कर होते हैं बॉट्स कोई लड़की के रूप में लगे तुझे हॉट लड़कियां भी तेज है मारे तेरी बहुत दबा दे तू हेल्थ ढूंढ ले कोई शेल्फ कोई रिवाइव करे तो मी माई सेल्फ अब छल्ली कर दूंगा खाली कर दूंगा लो अंदर तेरे पूरा भर दूंगा मैं करूंगा ऐसा काम कर दूंगा हलक जाम चढ़ लिया तुझे तेरा होगा अब काम तमाम तड़पेगा लंगड़ेगा भड़केगा मुझ पे अब बॉम्ब नहीं ढूंढ ले झंडू बाम There can only be one winner. Let's go. शुक्र मानिए तो बस गेम ऐसे मैं कितने मेरे जैसे पर सबका एक फेम है नेम है
मेरी शिरिक सबसे अलग में तो हैकर उतरे तो फिर उसका भी गेम है भाई अब तू समझ जा मैं खेली हूँ कट्टर तो देख गेम से दिखता है बदतर एक चद्दर के अंदर लिपटा सुअर भी तो दिखता है ऊपर से बंदा सुंदर अब ऊपर से सुनकर हवा कर जख्म गहरे हैं ठीक से दबाकर तू चाकर भी जीत ना पाएगा खाएगा दो फटके भागेगा तुम दबाकर क्षमा कर लीली मैंने तेरी कहकर तू सहकर भी बनना चाहता मुझसे बेहतर है फेकर तो दुनिया तो झूठ से प्रेरित ले चेहरे क्या देता हूँ पल भर में भरकर कान खोलकर हाथ छोड़कर सुन मेरी बात फिर मन चाह शोर कर मन कहाँ खोज पर चल पड़ा रोल पर कम ना होता शर्म का चढ़ना होता बनना होता परम कर गंदा होता नंगा होता टक्कर निकल चक्कर में फंस कर घस कर सब कर हंस कर बस कर तू चक्कर